दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं निहाल अहमद किसान गॉड फार्म से, और आज मैं हूँ बिराए बुज़ुर्ग यूपी में। और ये फार्म है फ़ख्र आलम भाई इनके ओनर हैं। और ये फार्म हमारे कंसल्टेंसी में चलता है, किसान गॉड फार्म के कंसल्टेंसी में चलता है। और ये देखिए इस फार्म पे 3-4 ब्रीड है। ये देखिए ब्लैक बंगाल की बकरियां हैं जो हमारे फार्म से ही यहाँ भेजी गई थी, और ये सारे ने बच्चा भी दी है। और ये देखिए बीटल है इनके पास, ये बीटल है, ये बकरी है, ये भी बीटल है, ये बकरी है, बीटल बकरी है। और ये देखिए इसका ब्रीडर है, ज़रा इसको उठाइए तो। बीटल का ये ब्रीडर है। ये देखिए ये अभी 2 दांत पे होगा शायद, अभी मैंने दांत नहीं देखा है लेकिन कंफर्म है। और बॉडी वेट कम से कम इसका लगभग 50 केजी से ऊपर होगा, और हाइट कम से कम 37-38 इंच होना चाहिए। ये बीटल का ब्रीडर है। और अभी 5 महीना हुआ है इनको स्टार्ट करके, और ये इनका रख रखाव है। अभी ये गर्मियों के मौसम में इस पे रखा जाता है, और ठंडी के मौसम में अभी बकरियां जो है पीछे शेड है उसी में रहती है, पक्का मकान बना हुआ है उसी में रहती है। ये सब छोटे छोटे बच्चे हैं, और कुछ देसी मुर्गी भी आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। ये देखिए अभी यहाँ पे अजमेरी भी है बकरी, शायद बाहर चली गई है। तो अच्छा है इनका काम, धीरे धीरे काम बढ़ रहा है। और ये देखिए छोटे छोटे बच्चे हैं, ये तो सब उसी का है ना, ब्लैक बंगाल वाला जो अपने फार्म से आया था। ये देखिए हमारे फार्म से आया था, ये सब बच्चा भी है। ये देखिए ये बीटल है, वाइट टाइल्स की ये बीटल है, और इसके ऑनर है फ़ख्र आलम भाई, और आप देख रहे हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर बढ़िया से इस काम को किया जाए तो कोई भी इंसान 70% तक प्रॉफिट ले सकता है बकरी पालन। और अभी कुछ दिन में आप जब मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगा तो आप इनके फार्म पे देखेंगे, फ़ख्र आलम भाई के फार्म पे, कि देसी मुर्गी का एक लॉट भी रहेगा। कम से कम 200 पीस देसी मुर्गी भी रहेगी जो अंडा के लिए यूज़ होगी। तो मेरा दिखाने का मकसद यही था कि बकरी पालन प्रॉफिटेबल बिजनेस है, थोड़ी सी समझदारी और सब्र का काम है, और अगर इसके साथ किया जाए तो बहुत फ़ायदा देती है। 70% तक तो प्रॉफिट देती है। ये गोरखपुर से 40 किलोमीटर है, 44 किलोमीटर है इनका फार्म। और आज इनके फार्म पे मेरा दूसरा विज़िट है, तो मैं अक्सर आते रहता हूँ। तो इस तरीके से एक अच्छा फ़ायदा कमाया जा सकता है। ये मुर्गी भी है, ये देखिए आपको दिखा रहा हूँ, छोटे छोटे बच्चे हैं। ये ब्लैक बंगाल का बच्चा है।